अगर आप मुंबई में रहते हो और कोई नई जगह देखना चाहते हो तो अ मस्ट विजिट इज़ बर्ड पार्क सेंचुरी। यहाँ पे आपको बहुत सारे बर्ड्स देखने मिलेंगे, जैसे ऑस्ट्रिच है, ऑस्ट्रिच की एग, और अगर आप देख सकते हो वहाँ पर। देन बहुत सारे बर्ड्स हैं जो केज में रखे हुए हैं, प्लस ऐसे बर्ड्स हैं जिनको फ्री रखा हुआ है। दे कम क्लोज टू यू, इट इज़ सो ब्यूटिफुल। You can really enjoy the nature. In the nature, they are how they are, freely moving and enjoying. So, and a different breed of animals are there where you'll find colorful birds which you have never seen before. तो ये बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहेगा। अगर आप जाना चाहते हैं अपने बच्चों के साथ तो वहाँ आप जाइए, आप उन्हें विज़िट कीजिए वहाँ पे। आपको बहुत ही खूबसूरत एक एनवायरनमेंट मिलेगा। एक वुड पेकर स्टेडियम है जहाँ पे हमने देखा कि कुछ बच्चों स्कूल के बच्चे भी वहाँ पे आए हुए थे और दे वर एंजॉयिंग। वहाँ पे एक गेम शो चल रहा था। तो आई थिंक सो मस्ट विजिट इज इट। वहाँ पे एक कैंटीन भी, कैफेटेरिया है जहाँ पे आप अपने बच्चों को ले जाकर खाना वगैरह खिला सकते हैं। एक गोराई में भी एक और जगह है जिसे टिक टैक टू कहते हैं। वहाँ पे आप अपने बच्चों को एक सेफ एनवायरनमेंट में एक खेलने के लिए छोड़ सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारी राइड्स हैं। आई थिंक सो आपके बच्चे बहुत एंजॉय करेंगे। सो 4 stars to this bird park.